इस वादी का नाम इससे गुजरते हुए नीले दरिया की वजह से रखा गया है। वादी नीलम को पैरासाइड ऑफ कश्मीर भी कहा जाता है। कुछ लोग कहते हैं कि इस वादी का नाम नीलम नामी एक कीमती पत्थर के नाम पर रखा गया है। इस वादी में तकरीबन 370 छोटे और बड़े गांव मौजूद हैं। नीलम वैली के कुछ मशहूर मकामात किरण, रत्तीगली लेक, शारदा, केल, अरंकेल और ताओबट वगैरह हैं। नीलम वैली के ज्यादातर लोग कश्मीरी, पहाड़ी या हिंदको ज़बान बोलते हैं और कुछ लोग पंजाबी और पश्तो को भी फॉलो करते हैं।